लेटे रील्स देख रहा था और उसी टाइम मुझे तात्या बिच्छू वाली रील दिखी जो इतनी डरावनी थी कि मैं डर के मारे बाहर मुतने भी नहीं जा पाया यार। ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को डरा रही है? इतनी भयंकर कॉमेडी। अबे तुझे कॉमेडी वाली रील बनानी थी, लोगों को हार्ट अटैक का मरीज नहीं बनाना था। फूलों का तारों का सबका कहना है, पागल खाने से छूटी हमारी ये बहना है। मैं तुम लोगों को खुशखबरी सुना रही हूँ, मैं मौसी बन गई हूँ। अबे छोटी मौसी तो तू बन गई है, पर ये बात जरा आराम से बोल ले, नहीं तो मौसी के साथ साथ नस फटने की मरीज भी बन जाएगी। इसे बोलो कि नहीं तो नस फट जाएगा।